guys, and welcome back to yet another video from my channel Interactive Education, running for the best education possible from the student to the student. My name is Jaideep Singh, and I have come back with another video lecture. And you know that our NEET series is running for NEET 2020-21. And today I am discussing phenols, a very important reaction, which is Reimer-Tiemann reaction. This reaction is so important reaction that it is almost every year or almost alternate years mein questions aate rehte hain. JEE ka ye ek bahut favorite reaction hai. JEE Advanced mein ek baar IIT-JEE mein bahut zabardast question isse aaya tha. AIIMS mein bhi ye question kafi commonly aata hai aur NEET mein bhi ye question aata hai. Boards mein to sure short question hai ye reaction. Ye reaction bahut important reaction hai guys. Bahut interesting, bahut classic aur bahut hi beautiful reaction hai. Is reaction ko bhi hum bade mazey se dekhne wale hain, mechanism ke saath, questions ke saath, concepts ke saath. So stay tuned guys. If you have not done so already, do subscribe to my channel, press the like button to make sure that you get updates as well. Just press that bell icon also. Okay, so let's get started guys with the Reimer-Tiemann reaction. Okay, so essentially Reimer-Tiemann reaction kya hai? Essentially Reimer-Tiemann reaction phenols ki reaction hoti hai, jahan par hum kehte hain ki agar maine phenol liya, phenol aapko pata hai na, benzene ring ke saath OH group hota hai, to agar phenol maine liya, phenol ko agar maine treat kiya chloroform ke saath, kiske saath? Chloroform ke saath, in the presence of aqueous NaOH, NaOH या हम कभी-कभी KOH भी ले लेते हैं. तो aqueous NaOH या aqueous KOH के presence में अगर मैं phenol को chloroform से react कराता हूँ, ये क्या है? ये है मेरा chloroform. अगर मैं इसको chloroform से react कराता हूँ, तो मुझे क्या मिलता है? मुझे मिलता है ortho hydroxy benzaldehyde. ये क्या है? Ortho hydroxy benzaldehyde. इसे commonly कहा जाता है salicylaldehyde. इसे commonly कहा जाता है salicylaldehyde या salicyldehyde. इसे बहुत commonly salicylaldehyde या salicyldehyde भी कहा जाता है, या ortho hydroxy benzaldehyde भी कहा जाता है. लेकिन अगर हम इसका IUPAC name देखें, तो इसका IUPAC name होता है 2-hydroxy. क्योंकि IUPAC naming में हम ortho para वगैरह नहीं use करते, 2 numbering देनी पड़ती है. तो 2-hydroxy बेंजाल्डिहाइड, ये है मेरा Reimer-Tiemann का प्रोडक्ट. इस रिएक्शन को हम कहते हैं Reimer-Tiemann रिएक्शन. कौन सा रिएक्शन? Reimer-Tiemann रिएक्शन. अगर मैं प्रिसाइज होना चाहता हूं, तो इसे हम कहते हैं नॉर्मल Reimer-Tiemann रिएक्शन. ये जनरल रिएक्शन है गाइस. ये क्या है? इसका जनरल रिएक्शन है. असली मजा तो उसके मैकेनिज्म में आएगा, लेकिन इसका जनरल रिएक्शन जो है, ये वो है. ठीक है, और ये एक्चुअली मेरा नॉर्मल Reimer-Tiemann रिएक्शन, मतलब मेरे नॉर्मल कंडीशंस में अगर मैं Reimer-Tiemann कराना चाहता हूं, तो ये मेरा नॉर्मल प्रोडक्ट होता है. कभी-कभी इस प्रोडक्ट से डिविएशन होती है, अगर मैं सबस्ट्रेट चेंज कर दूं, थोड़ी कंडीशंस चेंज कर दूं, जिसको भी हम आगे देखने वाले हैं. लेकिन फॉर नाउ दिस इज योर जनरल Reimer-Tiemann रिएक्शन, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए और आपके नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके जेईई मेंस के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, एडवांस में नॉट जस्ट द जनरल रिएक्शन विद मैकेनिज्म और उसके एबनॉर्मैलिटीज भी डिस्कस होते हैं, बट फॉर नाउ बेसिक रिएक्शन ही है. इसका बेसिक पार्ट है और ये इसका मेजर प्रोडक्ट है गाइस. ये इसका क्या है? ये इसका मेजर प्रोडक्ट है. इसका माइनर प्रोडक्ट भी फॉर्म होता है, जो इसका पैरा प्रोडक्ट होता है. पैरा पे जब OH, पैरा पे जब CHO ग्रुप आ जाता है, तो जब पैरा पे CHO ग्रुप आ जाता है, तो इसे हम क्या कहते हैं? 4-hydroxy benzaldehyde. क्या कहते हैं? 4-hydroxy benzaldehyde. तो ये मेरा है माइनर प्रोडक्ट, व्हिच इज माय पैरा प्रोडक्ट. लेकिन मेरा जो मेजर प्रोडक्ट है, वो मेरा है 2-hydroxybenzaldehyde, जो कि salicylaldehyde है. ठीक है, ये मेजर प्रोडक्ट क्यों है? जनरली हम कहते हैं जो पैरा होता है वो मेजर होता है. सर, आप क्यों कह रहे हो कि जो इस बार ऑर्थो वाला मेजर है? ऑर्थो वाला इसलिए मेजर है क्योंकि यहां पे इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन, सॉरी इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है. क्या होती है? इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. इंट्रामॉलिक्यूलर मतलब विद इन द मॉलिक्यूल. इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल होती है, जिसके कारण ये जो ऑर्थो प्रोडक्ट है वो स्टेबलाइज हो जाता है. इसके कारण इसका जो ऑर्थो वाला प्रोडक्ट है, दैट इज द मेजर प्रोडक्ट एज कंपेयर टू पैरा. Whereas in general cases, para is the major product. ठीक है, तो अब हम इसका mechanism देखते हैं. Mechanism में असली मजा आता है guys. Mechanism देखें, चलो इसका mechanism देखते हैं. तो let's talk about the mechanism of the Reimer-Tiemann reaction, the general Reimer-Tiemann reaction. ठीक है guys, तो यहाँ पर एक interesting बात इस mechanism में है, एक special intermediate जो इस reaction में होता है. अभी हम इसका reaction का mechanism देखेंगे, तो आपको समझ आएगा. ठीक है, पहले क्या होता है? आप chloroform लेते हो. ये क्या है? क्लोरोफॉर्म, CHCl3 क्लोरोफॉर्म. एक कार्बन, 3 क्लोरीन, एक हाइड्रोजन. क्लोरीन बहुत स्ट्रांग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स होते हैं, तो इनमें बहुत स्ट्रांग माइनस आई इफेक्ट दिखाते हैं. तो इसके कारण ये जो बॉन्ड है,
ये जो बॉन्ड है ये काफ़ी हद तक पोलराइज हो जाता है, ठीक है। और इस पर इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी होने के कारण इलेक्ट्रॉन्स जनरली इस साइड शिफ्ट होने लगते हैं इस बॉन्ड में, और इसके कारण हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है और कार्बन पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आता है, ठीक है। और ये पार्शियल पॉजिटिव चार्ज काफ़ी इंटेंसिफाई हो जाता है क्योंकि कार्बन इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होता रहता है, तो उसको इस बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन्स खींचने पड़ते हैं। तो अब क्या होता है, हमने बेस डाला हुआ है, अगर आपको याद है हमने एक्वस NaOH या KOH डाला था, तो हमने बेस डाला हुआ है, तो बेस बड़ी आसानी से आकर के इस हाइड्रोजन को एज एन एसिडिक प्रोटॉन निकाल लेता है, और एज एन एसिडिक प्रोटॉन निकालने के बाद ये जो बॉन्ड है ये कार्बन की ओर टूट जाता है और ये एज H+ निकल के OH- से कंबाइन कर देता है और ये हमको देता है CCl3- + वाटर। अब देखो गाइस ये CCl3- काफ़ी अनस्टेबल है, ठीक है, और क्योंकि ये काफ़ी अनस्टेबल है, इसको हम किसी और वे में लिख लेते हैं ऐसे, क्योंकि ये काफ़ी अनस्टेबल है इसीलिए यहाँ पर क्या होता है, एक ड्राइविंग फोर्स आ जाती है इसकी इंस्टेबिलिटी के कारण, एक ड्राइविंग फोर्स आ जाती है जो कहती है कि क्लोरीन जो है एक निकल जाए, एक क्लोरीन निकल जाए। क्यों? क्योंकि क्लोरीन इज अ रिलेटिवली गुड लिविंग ग्रुप, वो रिलेटिवली अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, क्योंकि क्लोराइड आयन इतना अनस्टेबल नहीं होता, क्लोराइड अपने आप में भी काफी हद तक थोड़ा स्टेबल रह सकता है, इसलिए क्लोरीन बड़े आराम से एज अ क्लोराइड निकल जाता है, और एज अ क्लोराइड लिविंग ग्रुप निकल करके ये मुझे बना देता है एक CCl2। क्लोराइड निकलने के बाद मेरे को मिलता है CCl2 विद अ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑन कार्बन। अब उस पे नेगेटिव नहीं रहा, क्यों? क्योंकि एक बॉन्ड हमने तोड़ दिया, उस पे नेगेटिव नहीं रहा, लेकिन उस पे एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाता है। तो ये जो स्पीशीज है, पहली बात, दिस इज नॉट अ फ्री रेडिकल, ये फ्री रेडिकल नहीं है। क्यों ये फ्री रेडिकल नहीं है? क्योंकि फ्री रेडिकल्स में ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, मैंने डिस्कस किया हुआ जब मैंने फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन एक्सप्लेन किया था, फ्री रेडिकल्स में लोन पेयर नहीं होना चाहिए, उसमें पेयर नहीं होना चाहिए, ऑड इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, अनपेयर्ड होने चाहिए, तो ये फ्री रेडिकल नहीं है। कार्बोकेटायन कार्बन आयन तो ये नहीं है, तो ये क्या है? तो ये एक नया इंटरमीडिएट है। क्या है? इट इज अ न्यू इंटरमीडिएट, और ये एक नया इंटरमीडिएट है जिसको हम कहते हैं कार्बीन। क्या कहते हैं? कार्बीन। और इस पर्टिकुलर कार्बीन का नाम है डाइक्लोरोकार्बीन। क्या है? डाइक्लोरोकार्बीन, क्योंकि दो क्लोरीन है और एक कार्बन पर लोन पेयर है, तो जब कार्बन पर लोन पेयर आ जाता है तो हम उसे कार्बीन का नाम दे देते हैं। और अगर आप देखें ये कार्बन जो है इसका ऑक्टेट पूरा है क्या? नहीं, ये ऑक्टेट भी पूरा नहीं है। क्यों? क्लोरीन के साथ ये दो बॉन्ड बनाता है, तो 1, 2, 3, 4 और दो इलेक्ट्रॉन इसके पास एज अ लोन पेयर है, तो 6। इट हैज़ ओनली 6 इलेक्ट्रॉन्स, और इसके कारण ये क्या है? इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है। क्या है? इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है। इसका मतलब इस पर लोन पेयर है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये इलेक्ट्रॉन रिच है, ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट ही है, एंड एज अ रिजल्ट इसको इलेक्ट्रॉन्स का प्यार है, इसलिए ये क्या है? इलेक्ट्रोफाइल है। क्या है? इलेक्ट्रोफाइल है। तो नीट में एक बार क्वेश्चन आया था 1-2 साल पहले, व्हाट इज द इलेक्ट्रोफाइल इन द रीमर-टीमन रिएक्शन, उसका आंसर है डाइक्लोरोकार्बीन। क्लियर? तो ये डायरेक्टली डाइक्लोरोकार्बीन का बेसिक कार्बीन का कॉन्सेप्ट है, कैसे कार्बीन इंटरमीडिएट इसमें फॉर्म हो रहा है एज अन इलेक्ट्रोफाइल। एज एन इलेक्ट्रोफाइल वी हैव द डाइक्लोरोकार्बीन इन द रीमर-टीमन रिएक्शन। ठीक है गाइस, ये कार्बीन का फॉर्मेशन एक बार समझ आ गया तो रिएक्शन बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है। अब हम रिएक्शन पर चलते हैं, मेन रिएक्शन। अब उससे भी पहले क्या होता है, फिनॉल के साथ भी कुछ गेम चलता है। अब फिनॉल में क्या होता है, फिनॉल जब हमने उसको काफ़ी बेसिक मीडियम में डाला है, NaOH, KOH की मीडियम में डाला है, तो OH- आ जाता है। अब वो OH- इस H को निकाल लेता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है फिनॉक्साइड इज क्वाइट स्टेबल। फिनॉक्साइड आयन जो फिनॉल से H+ निकलता है, उसके बाद एक फिनॉक्साइड आयन बनता है। क्या बनता है? फिनॉक्साइड आयन। ये होता है फिनॉक्साइड आयन, और ये फिनॉक्साइड आयन जो है ये काफ़ी अपने आप में स्टेबल रह सकता है, ज़्यादा भी स्टेबल नहीं बट काफ़ी स्टेबल है। क्यों? क्योंकि रेजोनेंस है इसमें पूरा, जो है इलेक्ट्रॉन्स डीलोकलाइज है बेंजीन रिंग के ओवर, इसलिए ये रेजोनेंस स्टेबलाइज होता है। बट इट इज़ मोर रिएक्टिव टूवर्ड्स EAS। हम ये क्यों फिनॉक्साइड बनाते हैं?
आप बोलोगे सर हम फिनॉल क्यों नहीं डायरेक्टली रिएक्ट करा देते, फिनॉक्साइड क्यों बनाते पहले? क्योंकि ये फिनॉक्साइड EAS इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन की तरफ ज्यादा रिएक्टिव है, जो कि रीमर-टीमन है. रीमर-टीमन एक इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है, इसलिए क्योंकि उस रिएक्शन के लिए ज्यादा स्टेबल, मतलब ये ज्यादा रिएक्टिव है, इसलिए उसकी रिएक्शन को बढ़ाने के लिए, ज्यादा बढ़ाने के लिए उसको फिनॉक्साइड में कन्वर्ट कर देते हैं. सेम वे कोल्ब रिएक्शन, कोल्ब श्मिट प्रोसेस जो है उसमें भी हम फिनॉक्साइड बनाते हैं, उसको पहले कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं, उसको पहले बाद में हम उसको ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड बना देते हैं, लेकिन हम उसको पहले फिनॉक्साइड बनाते हैं क्योंकि फिनॉक्साइड इज मोर रिएक्टिव टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस व्हिच इज गिवन बाय फिनॉल. ठीक है, तो दैट इज व्हाई हम उसको फिनॉक्साइड बना देते हैं. अब क्या है, एक बार फिनॉक्साइड बन गया तो इसके बाद तो खेल ऑलमोस्ट फिनिश्ड है गाइस. ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको मैं क्लियर करने वाला हूं. ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको लेना है. ठीक है, तो एक बार इसको क्लियर कर लेते हैं गाइस. ठीक है, अब क्या होता है कि मेरे पास जो फिनॉक्साइड बन चुका है, अब उस फिनॉक्साइड के ऊपर अटैक होगा मेरे डाइक्लोरोकार्बीन का, है ना, डाइक्लोरोकार्बीन का अटैक है. अब डाइक्लोरोकार्बीन या तो इस ऑक्सीजन पर अटैक कर सकता है क्योंकि ऑक्सीजन के पास भी काफी इलेक्ट्रॉन्स हैं, या वो बेंजीन रिंग के किसी कार्बन पर कर सकता है. अब वो किस पे करेगा, वो कार्बन पर करेगा. क्यों? ये इसीलिए क्योंकि न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ, आपको पता है इलेक्ट्रोफाइल है तो वो किसी न्यूक्लियोफाइल के पास जाएगा, तो न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ ऑफ सी माइनस इज ग्रेटर देन दैट ऑफ ओ माइनस. ये याद रखिए. ऐसा क्यों है, क्योंकि C माइनस इज मच मच लेस स्टेबल देन O माइनस. दैट इज वाई द न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ ऑफ C माइनस इज मोर. अगर वो ज़्यादा रिएक्टिव है, सी माइनस इज लेस स्टेबल, अगर वो लेस स्टेबल है तो वो ज़्यादा रिएक्टिव है, और अगर ज़्यादा रिएक्टिव है तो इट वॉन्ट्स टू रिएक्ट मोर. ओ माइनस कैन रिमेन एज इट इज, बट सी माइनस इज टू रिएक्टिव टू रिमेन एज सी माइनस. दैट इज वाई एक्चुअली ये इस तरह से रिएक्शन प्रोसीड करता है कि यहाँ एक डबल बॉन्ड बन जाएगा और ये जो पाई बॉन्ड बेंजीन में है ये टूट कर इस कार्बन पर आकर सी माइनस बना देगा, लेकिन सी माइनस स्टेबल नहीं है, इसीलिए ये कार्बन फिर जाकर, ये जो कार्बीन है ये उस कार्बन पर ही अटैक करेगा. और जब वो होता है तो क्या बनता है गाइस, ऐसा कुछ बनता है कि आपने ये किया, यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन आ गया और यहाँ पर CCl, और इसके पास अभी भी वो इलेक्ट्रॉन्स दो पड़े हुए हैं, तो अभी इस पे नेगेटिव चार्ज आ गया ना कार्बन पे, जैसे पहले था CCl3- वाले केस में, एक बॉन्ड बन गया तो उसमें माइनस चार्ज आ गया. ठीक है गाइस, फाइन. लेकिन साथ ही साथ यहाँ एक हाइड्रोजन भी है, क्योंकि हमने यहाँ बेंजीन में हाइड्रोजन ड्रॉ नहीं करते, पर हाइड्रोजन तो है. अब एक आप चीज़ नोटिस करो, यहाँ से वो एरोमैटिक से नॉन एरोमैटिक बन गया, एरोमैटिक से नॉन एरोमैटिक बन गया. तो एरोमैटिसिटी इज द किंग, आई टोल्ड यू. तो वो एरोमैटिसिटी वापस लाने के लिए ये इसके पास चला जाएगा, ये बॉन्ड टूट जाएगा, हाइड्रोजन लूज होके एच प्लस के फॉर्म में निकल के ये बॉन्ड यहाँ वापस बेंजीन रिंग पर आ जाएगा, ताकि वो फिर से एक बेंजीन रिंग बन जाए. और ये जो एच प्लस आता है गाइस, ये जो एच प्लस इसके रिजल्ट से आता है, इसको अच्छे से ड्रॉ करते हैं, इसका जो एच प्लस आता है, ये एच प्लस किस पर अटैक करता है, फिर जहां पर नेगेटिव चार्ज है उस कार्बन पर, तो यहां पर अटैक करता है. समझ आई बात, क्लियर है? तो दैट इज वाई आपके पास फिर से एक बेंजीन रिंग आ गई, है ना, फिर से एक बेंजीन रिंग आ गई, हाइड्रोजन निकल के अब क्या मिलता है, CHCl2. और ये मेरा जो है, और बाय द वे सॉरी, एक और गलती मैंने कर दी एक्चुअली, क्योंकि वो एक बॉन्ड बन गया, अब ये कार्बन पांच बॉन्ड तो बना नहीं सकता, तो एक्चुअली क्या होगा कि ये डबल बॉन्ड फिर से टूट जाएगा और ऑक्सीजन को वापस अपना इलेक्ट्रॉन मिलकर O- बनना पड़ेगा, CHCl2. ये होता है मेरा इंटरमीडिएट, इस रिएक्शन का इंटरमीडिएट है ये, इंटरमीडिएट एक वन ऑफ द रिएक्शन इंटरमीडिएट्स. ठीक है, अब इसके बाद क्या है गाइस, इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको हम रिमर्स कर देते हैं पानी में, H2O में. अब H2O में क्या होता है, क्योंकि हमने इसमें पानी डाला, क्योंकि एक्वस मीडियम लिया हुआ है, तो इसलिए जो ये Cl है ये जेम डाइहैलाइड है. मैंने इसको डिस्कस किया था हैलोकेन्स हैलोरीन्स में, जेम डाइहैलाइड, सेम कार्बन पर दो हैलोजन ग्रुप्स हैं. तो जेम डाइहैलाइड जो है, जब उसको हाइड्रोलाइज कराते हो तो दोनों क्लोरीन्स निकल जाते हैं और दो OH आ जाते हैं. तो अगर आप देखोगे कुछ इस तरह की सिचुएशन बन जाती है, O- था तो O- ही रहता है, अभी CH यहाँ OH और यहाँ OH, वो दो क्लोरीन है वो निकल के OH OH बन जाते हैं.
लेकिन ये जेमडायोल बन जाता है. क्या बन जाता है? जेमडायोल. और गाइस जेमडायोल्स आर अनस्टेबल. जेमडायोल्स आर अनस्टेबल, तो ये रेडीली कन्वर्ट हो जाता है इनटू अ कार्बोनिल कंपाउंड. क्यों? क्योंकि जेमडायोल्स जो है अनस्टेबल होते हैं तो ये पानी लूज कर देते हैं. पानी लूज कर देते हैं इस तरह से, पानी लूज कर देते हैं, और पानी लूज करने के बाद वहां पर एक डबल बॉन्ड आ जाता है, तो एक एच ओ एच निकल जाता है, और एक डबल बॉन्ड आकर के सी एच ओ बन जाता है, तो यहाँ ओ माइनस अभी भी है. तो ये O माइनस का क्या होगा, यहाँ वाटर जो निकला है उसका एक H प्लस आ जाएगा और इस O माइनस को OH बना देगा. तो क्या बनता है हमारे पास? हमारे पास बनता है 2-hydroxybenzaldehyde, which is my salicylidehyde. So guys, this is the mechanism for the Reimer-Tiemann reaction. Reimer-Tiemann reaction का ये basic mechanism with detailed explanation. तो आप देख सकते हैं कैसे हर चीज की एक ड्राइविंग फोर्स है. रिएक्शन मैकेनिज्म में हर चीज की एक ड्राइविंग फोर्स है, इसलिए वो ड्राइविंग फोर्स समझना जो है इंपॉर्टेंट होता है. ठीक है गाइस, फाइन. सो दैट्स अबाउट द रीमर-टीमन रिएक्शन का मैकेनिज्म. ठीक है, अब गाइस यहाँ एक चीज इंपॉर्टेंट है. सपोज करो यहां पर आपको चेक करना है एक बड़े इंपॉर्टेंट स्टेप जो होता है, वो होता है लीविंग ऑफ द क्लोरीन. लीविंग ऑफ द क्लोरीन, तो आपको पता CCl3- जो हमने बनाया था पहले, वहां से एक क्लोरीन हटकर CCl2 बना रहा था, है ना. बट सपोज करो गाइज, सपोज करो कि आपके पास कोई दूसरा सिचुएशन है जहां पर हम CCl3 नहीं मिलता, हमको हमको मिलता है CFCl2. तो बताओ क्या फ्लोरीन निकलेगा या क्लोरीन निकलेगा? फ्लोरीन नहीं निकलेगा, क्लोरीन निकलेगा. क्यों गाइज? क्योंकि आपको पता है कि एक्चुअली आपको पता है कि विच इज अ बेटर लीविंग ग्रुप, क्लोरीन इज अ बेटर लीविंग ग्रुप. उससे ज्यादा बेटर होता है ब्रोमीन, उससे बेटर होता है आयोडीन. सबसे खराब लीविंग ग्रुप होता है फ्लोरीन. फ्लोरीन बहुत गंदा लीविंग ग्रुप होता है, इसलिए फ्लोरीन को हम कभी लीव नहीं कराएंगे. आई होप आपको बात समझ में आ रही होगी गाइस, फ्लोरीन को हम कभी लीव नहीं कराएंगे. ठीक है गाइस, फाइन. That's an important thing to note. ठीक है, let's now talk about some examples, guys. कुछ examples देखते हैं. Abnormal देखने से पहले हम कुछ examples देखते हैं. एग्जाम्पल्स को देखने के लिए एक एग्जाम्पल पकड़ते हैं कि सपोज आपके पास फिनॉल है और फिनॉल को मैंने ट्रीट करा दिया विद CHFCl2. तो इसमें क्या मिलता है गाइस? सिर्फ प्रोडक्ट बताना है. फ्लोरीन है तो आप डरो मत, मैंने आपको कहा था फ्लोरीन तो जाएगा ही नहीं, फ्लोरीन तो जाएगा ही नहीं. तो क्या मिलता है? CFCl मिलेगा एज अ कार्बीन. तो मिलेगा फ्लोरोक्लोरोकार्बीन, इंटरमीडिएट होगा फ्लोरोक्लोरोकार्बीन. लेकिन क्या उससे हमारा प्रोडक्ट चेंज होता है? कभी नहीं चेंज होता. Reimer-Tiemann, नॉर्मल Reimer-Tiemann में आप कुछ भी ले लो, CHFCl2, CHCl3, कुछ भी ले लो, आपको मिलना वो ही चीज है, सैलिसिलडिहाइड. आपको कुछ नहीं चेंज होगा, मिलेगा वो ही सैलिसिलडिहाइड, इसके अलावा कुछ नहीं मिलना. क्यों? क्योंकि एंड ऑफ द डे वही एक स्टेप है ना गाइस, जहां पर वो जो दो क्लोरीन्स हैं या दो हैलोजन्स हैं वो OH बन रहे हैं, जेम डायोल बन रहे हैं. वो तो कॉमन स्टेप है, नो मैटर विच हैलोजन यू यूज. तो इन नॉर्मल Reimer-Tiemann रिएक्शन वॉट एवर यू यूज, यू विल ऑलवेज गेट सैलिसिलडिहाइड, यू विल नॉट गेट एनी अदर प्रोडक्ट. ठीक है गाइस, समझ गया. एक और बात हम समझ लेते हैं, एक और प्रोडक्ट देख लेते हैं. सपोज करो आप ले रहे हो फिनॉल, फिनॉल को आप ट्रीट करा रहे हो विद CHBrF2. अब बताओ क्या मिलेगा? कुछ फर्क नहीं पड़ता, कोई भी हैलोजन ले लो, नॉर्मल केस में आपको वो ही मिलना है, OH विद CHO. नोट करें गाइज, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है एक्वस एल्कली, वो आप मान करके चलें कि एक एक्वस एल्कली होता है, एक्वस NaOH. ठीक है, एक और ले लेते हैं. सपोज आप फिनॉल लेते हो, फिनॉल को आप ट्रीट कराते हो विद CHF3, फ्लोरोफोम का कोई फर्क पड़ेगा? थोड़ा डिफिकल्ट होगा रिएक्शन कराना, बट मिलना वही है सैलिसिलडिहाइड. यील्ड भी काफी कम होगी इस केस में, यील्ड काफी कम होगी इस केस में. ठीक है, बट नॉनदलेस द प्रोडक्ट डज नॉट चेंज, यू गेट द सेम डैम प्रोडक्ट. ठीक है गाइस, तो आप देख सकते हैं हर स्टेप में आपको वही सैलिसिलडिहाइड मिल रहा है इफ यू डू द नॉर्मल Reimer-Tiemann रिएक्शन. यील्ड्स का थोड़ा चेंज हो सकता है, बट नॉनदलेस यू विल गेट द सेम प्रोडक्ट. ठीक है गाइस, फाइन, क्योंकि वहां पर हैलोजन का लीविंग ग्रुप एबिलिटी का फॉर्मेशन है कार्बीन के केस में. बस उसके बाद वो जो मेन जेम डायोल बनने का स्टेप है, वो कोई भी हैलोफॉर्म हो या कोई भी हैलोजन हो, वो आपको मिलना ही मिलना है. जेम डायोल आपको मिलेगा, डिफिकल्टी से मिले, इजीली मिले, वो अलग बात है, लेकिन मिलेगा. और आपको प्रोडक्ट हेंस वही मिलना है, कार्बोनिल कंपाउंड विद OH ग्रुप.
ठीक है गाइस, फाइन. सो दैट्स अ नॉर्मल रीमर-टीमन रिएक्शन गाइस, दैट्स सम वेरी गुड एग्जांपल्स ऑफ द रीमर-टीमन रिएक्शन. ठीक है, लेकिन अभी हम एक एबनॉर्मल रीमर-टीमन रिएक्शन देखते हैं जो बड़ा इंटरेस्टिंग सा है. एबनॉर्मल रीमर-टीमन रिएक्शन नीट में इसका बहुत रेयर चांस है आने का. जेई एडवांस, जेई मेंस, देयर इज अ वेरी गुड चांस दैट दिस क्वेश्चन कैन कम. बोर्ड में तो कतई नहीं आएगा. तो आप देख लें आपका क्या रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से आप आगे देखें. एबनॉर्मल रीमर-टीमन रिएक्शन. अब एबनॉर्मल रीमर-टीमन रिएक्शन की जब हम बात करें, एबनॉर्मल क्यों कहते हैं इसको? हम इसको एबनॉर्मल इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस रीमर-टीमन रिएक्शन में आपको एक बड़ा ही स्ट्रेंज प्रोडक्ट मिल रहा है, या आपको थोड़ा सा चेंज्ड प्रोडक्ट मिल रहा है. ठीक है, थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड प्रोडक्ट मिल रहा है. फॉर एग्जाम्पल, एक बड़ा अच्छा इसका एग्जाम्पल होता है साइक्लोपेंटाडाइईनाइल एनायन. ये जो आपको प्रोडक्ट है गाइस, ये देखो साइक्लोपेंटाडाइईन, या इसको डाइईनाइल एनायन ना कहते, साइक्लोपेंटाडाइईन कहते. साइक्लोपेंटाडाइईन ये क्या होता है? साइक्लोपेंटाडाइईन. दो एल्कीन ग्रुप्स हैं तो साइक्लोपेंटाडाइईन. साइक्लोपेंटाडाइन को जब हम रिएक्ट कराते हैं विद क्लोरोफॉर्म, सेम कंडीशंस, क्लोरोफॉर्म, एक्वस, NaOH, सब सेम कंडीशन अगर मैंने दिया तो आप एक्सपेक्ट करोगे यार कुछ अच्छा बनेगा. लेकिन आप यहाँ ये देखते हो कि पता क्या होता है? रिंग एक्सपेंशन. क्या होता है? रिंग एक्सपेंशन. और रिंग एक्सपेंशन के करके पता क्या मिलता है? बड़ा स्ट्रेंज प्रोडक्ट, क्लोरोबेंजीन. क्लोरोबेंजीन मिलता है. और ये ही जो चीज है, ये थोड़ी सी अजीब सी चीज है. ये क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, ये अभी काफी देर लगा लोगों को समझने में और एक मैकेनिज्म बनाने में. दिस इज व्हाट इज हैपनिंग. क्यों हो रहा है ऐसे रीमर-टीमन रिएक्शन करने पर? जरा देखते हैं. ये एक एबनॉर्मल बड़ा इंटरेस्टिंग रीमर-टीमन रिएक्शन है. जरा इसका मैकेनिज्म देखते हैं. मैकेनिज्म में सही मजा है. अब मैकेनिज्म अगर हम इसका देखें तो क्या होता है? क्लोरोफॉर्म से कार्बीन बनाने वाला स्टेप सेम है गाइस. ठीक है, कार्बीन बनाने वाला स्टेप एग्जैक्टली सेम है, तो मैं वो स्किप कर रहा हूँ. कार्बीन तो बनेगा ही बनेगा. अब जब हम कार्बीन लेते हैं, अब कार्बीन का अटैक हमने कराना है साइक्लोपेंटाडाइईन पर, इस पर. ठीक है गाइस, ऐसा क्यों? ये माइनस कैसे हो गया? यहाँ तो एच था. हम ये ले रहे हैं कि जो ओ एच माइनस है इस बेस से, वो आराम से इसे एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है. क्यों इसे आराम से एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है गाइस? एब्स्ट्रैक्ट करने के बाद आपको क्या मिल रहा है? ये साइक्लोपेंटाडाइईनाइल एनायन मिल रहा है. और ये एनायन एरोमैटिक है. क्या है? एरोमैटिक है. तो एरोमैटिक होने के कारण ये बहुत स्टेबल है. और क्योंकि ये बहुत स्टेबल है, ये ड्राइविंग फोर्स बड़ी स्ट्रांग होती है इस बेस की, इस एच को निकाल कर ये एनायन बनाने में, क्योंकि ये बहुत स्टेबल एनायन. ठीक है, एरोमैटिक है, बहुत किंग एरोम, किंग ऑफ रेजोनेंस, किंग ऑफ स्टेबिलिटी, एरोमैटिसिटी. तो एरोमैटिक हो जाता है, इसलिए ये साइक्लोपेंटाडाइईनाइल एनायन बन जाता है. ठीक है, बेस के प्रेजेंस में. अब जब ये होता है तो ऑब्वियसली, अब यहां पर क्या होता है, हम जनरली ये एक्सपेक्ट करते कि ये जो कार्बीन है ये इस माइनस पर अटैक करता. कार्बीन जो है माइनस पर अटैक करता. बट रियलिटी में ये दिखने को मिला कि ये जो कार्बीन है ये डबल बॉन्ड के अक्रॉस ऐड हो गया. डबल बॉन्ड के अक्रॉस ऐड हो गया. और डबल बॉन्ड के अक्रॉस ऐड होने के बाद कुछ इस तरह की चीज बन गई. और यहां नेगेटिव चार्ज, समझाई बात? और यहां जो नेगेटिव था वो तो रहा ही. समझाई गाइस, बात समझ में आई? तो अब क्या हुआ, ये ऐसा कुछ हो गया. याद रखिए, अब ये जो प्रोडक्ट बना ये एरोमैटिक नहीं रहा, ये एरोमैटिक नहीं रहा. तो इसको एरोमैटिक बनाना पड़ेगा फिर से, क्योंकि एरोमैटिसिटी इज द किंग, यू कांट लूज द किंग. तो इसको एरोमैटिक बनाने के लिए फिर से क्या हुआ, रीअरेंजमेंट हो गई, जो कि स्पेक्ट्रोस्कोपिकली देखा जाता है. लैब में कुछ एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी होती है, जिससे देखा जाता है ऐसी स्मॉल स्मॉल चीजें, मतलब हाइपोथेसाइज किया जा सकता है फ्रॉम द रिजल्ट्स फ्रॉम देयर. तो क्या होता है, ये देखा गया कि ये लोन पेयर यहां आ गया पाई बॉन्ड बनाने. और उसके बाद क्या हुआ, बहुत मजेदार बात हुई. ये जो बॉन्ड है इन दोनों कार्बन के बीच का, ये जो बॉन्ड है ये टूट करके यहां शिफ्ट हो गया. देख सकते हैं, क्योंकि यहां कार्बन पांच बॉन्ड नहीं बना सकता ना, यहां पांच बॉन्ड बनने लगते हैं अगर ये बॉन्ड बन रहा है पाई बॉन्ड, नया पाई बॉन्ड. तो ये बॉन्ड, इस वाला, ये वाला बॉन्ड टूट करके यहां आ गया. तो नोटिस करो कि बनता क्या है, नोटिस करो क्या बनता है. क्या आप नोटिस कर सकते हो क्या बनता है गाइस? ये कुछ इस तरह का प्रोडक्ट बनता है. यहां बॉन्ड, यहां बॉन्ड, उसके एक स्टेप छोड़ के यहां बॉन्ड,
और उसके बाद यहां मेरा CCl2-, Cl, सिर्फ Cl। क्यों? क्योंकि अब जैसे जैसे यहां बॉन्ड बन रहा है, यहां फिर कार्बन फिर पांच बॉन्ड बनाने लगेगा, तो एक क्लोरीन बाय बाय हो जाता है, तो क्लोरीन भी लीव करने लगा, पाई बॉन्ड्स की शिफ्ट हुई, नए पाई बॉन्ड्स बने, क्लोरीन लीव कर गया, क्लोराइड निकल गया, एज अ रिजल्ट क्या मिला? क्लोरोबेंजीन मिला। क्या मिला? क्लोरोबेंजीन। बात समझ आई गाइस? बड़ा ही इंटरेस्टिंग एबनॉर्मल रीमर्टीमन रिएक्शन, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर जेई एडवांस्ड। ठीक है, फिर से गाइस, इसमें इंपॉर्टेंट स्टेप कौन सा है? जो कार्बीन बनने वाला, जहां पर लीविंग ग्रुप एबिलिटी चेक करनी पड़ती है। लेकिन उसके अलावा यहां ये स्टेप भी इंपॉर्टेंट है। क्यों ये स्टेप इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये रेट डिटर्मिनिंग हो जाता है। क्यों रेट डिटर्मिनिंग हो जाता है? क्योंकि यहां पर आपके किसी एक हैलोजन को निकलना है। अब यहां तो दोनों सेम हैलोजन है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर सपोज एक फ्लोरीन होता, एक क्लोरीन होता, तो कौन सा जाता? क्लोरीन जाता, तो फ्लोरीन बच जाता और फ्लोरोबेंजीन मिल जाता। तो इस केस में नॉर्मल रीमर-टीएमन रिएक्शन की तरह सेम आपको प्रोडक्ट हमेशा नहीं मिलेंगे, चाहे जो मर्जी यूज करो सेम प्रोडक्ट नहीं मिलेंगे, डिपेंड करेगा, क्योंकि यहां पर एक स्टेप है जहां पर क्लोरीन को वापस निकलना है। ठीक है गाइस, समझ में आई? लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस यूजिंग सम एग्जांपल्स। अब देखते हैं गाइस, सपोज मैं यूज करूं फिनॉल, मतलब फिनॉल नहीं, साइक्लोपेंटाडाइईनाइन एनायन। आई एम जस्ट अज्यूमिंग द एनायन डायरेक्टली, ठीक है, आई एम नॉट यूजिंग साइक्लोपेंटाडाइन, वो आप समझ जाइएगा। साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन है, अगर मैंने उसको ट्रीट कराया विद CHF Cl2, तो मुझे क्या मिलेगा? गेस करो गाइस, बेंजीन रिंग तो बन जाएगी, लेकिन हैलोजन कौन सा होगा? क्लोरीन नहीं, फ्लोरीन। मैंने अभी समझाया ना, क्योंकि क्लोरीन निकल जाएगा, पहली कार्बिन वाले स्टेप फॉर्मेशन में निकल जाएगा, और दूसरा वाला जो पहले वाला स्टेप था जहां पर वो जो रिंग एक्सपेंशन हो रही है और सिक्स मेंबर्ड रिंग विद बेंजीन रिंग बन रही है, तो वहां पे क्लोरीन निकलेगा, फ्लोरीन नहीं, बिकॉज क्लोरीन इज अ बेटर लीविंग ग्रुप एंड दैट इज व्हाई फ्लोरोबेंजीन बनता है। ठीक है गाइस, एक और एग्जांपल देते हैं, साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन है और इसको मैं ट्रीट करा रहा हूं विद CHBr2I, तो क्या मिलता है? गेस करो, अगेन आयोडीन इज द बेस्ट लीविंग ग्रुप, आयोडीन इज द बेस्ट लीविंग ग्रुप, तो इसका मतलब आयोडीन निकलेगा, फिर दूसरे स्टेप में ब्रोमीन ही बचेगा निकलने को, तो ब्रोमीन निकलेगा, तो मिलेगा क्या? ब्रोमोबेंजीन। दो ब्रोमीन है तो एक ब्रोमीन निकलेगा, एक आयोडीन निकलेगा, तो ब्रोमोबेंजीन बचा। अब साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन एक और हम पकड़ते हैं, इसको अगर मैं ट्रीट करा रहा हूं विद CHClBrI, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, बताओ कौन सा प्रोडक्ट है? जो भी कब सबसे पुअर लिविंग ग्रुप होगा वही रहेगा। सो इन क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन में सबसे पुअर लिविंग ग्रुप कौन सा है? क्लोरीन, दैट इज व्हाई क्लोरीन विल रिमेन एंड यू विल गेट व्हाट? क्लोरोबेंजीन। ठीक है गाइस, फाइन, तो ऐसे आपको स्टेप्स देखने हैं धीरे धीरे। एक और बड़ा अच्छा क्वेश्चन देखते हैं, सपोज करो आपके पास कुछ इस तरह की सिचुएशन है, या मेरे पास OH है, बेंजीन रिंग है, और पैरा पर एक और बेंजीन रिंग है, तो अब मुझे बताइए अगर मैं इसको, ये तो नॉर्मल रीमर-टीएमन रिएक्शन है पर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म से, CHCl3 यूज कर रहे हैं एक्वस NaOH के फॉर्म में, तो मुझे बताइए प्रोडक्ट क्या होगा? दिस इज योर होमवर्क, हैव अ लुक, चेक इट आउट, लेट मी नो योर आंसर इन द डिस्क्रिप्शन बिलो। आंसर आप मुझे डिस्क्रिप्शन में बताएंगे क्या आपको इसका आंसर मिला कि नहीं। यू कैन ईमेल मी द आंसर इफ यू वांट मी टू चेक द रिएक्शन, so just write down the answer in the comment section below, it's a homework for you, so I hope with that you enjoyed the lecture guys, goodbye, take care and keep updated to the channel for more such videos on reaction mechanisms in detail with practice.